अमेरिका का हूबर डैम एक ऐसा जगह है जहां पर ग्रेविटी बिल्कुल ज़ीरो है और यही वजह है कि उस डैम से अगर हम कोई वस्तु नीचे फेंकते हैं तो वो वस्तु नीचे जाने के बजाय ऊपर ही हवा में तैरने लगती है। आपको बता दें, अमेरिका ने हूबर डैम को नेवादा और एरिज़ोना राज्य के सीमा पे बहने वाली कोलोराडो रिवर के ऊपर बनाया है। इस डैम का निर्माण साल 1931 से 1936 के बीच हुआ था और इसका नाम अमेरिका के 31वें राष्ट्रपति हर्बर्ट हूबर के नाम पर रखा गया था। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।